आप देख रहे हैं न्यूज धमाल 24, हर समय हर खबर। नमस्कार, न्यूज धमाल 24 में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आशिका भाटी। आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। युवा आगाज आवाज आपकी आवाज संगठन सामाजिक संगठन द्वारा मोहारी कला में किया गया रक्तदान कैंप का आयोजन। युवा आगाज आपकी आवाज संगठन द्वारा खनिया धाना जनपद के अंतर्गत आने वाले ग्राम मोहारी कला में एक रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें ग्राम वासियों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया और करीब 20 यूनिट रक्तदान किया गया। आपकी आवाज संगठन का यह 53वां रक्तदान शिविर था, जिसमें युवाओं ने एवं युवतियों ने बढ़ चढ़कर रक्तदान किया। आपकी आवाज संगठन के संरक्षक साकेत पुरोहित ने बताया कि आपकी आवाज संगठन के द्वारा लगातार रक्तदान शिविर लगाए जाते हैं, जिससे कि जिला चिकित्सालय शिवपुरी में रक्त की पूर्ति की जा सके और जरूरतमंद व्यक्ति को तुरंत रक्त प्राप्त हो सके। ऐसे प्रयास आपकी आवाज संगठन द्वारा लगातार किए जाते रहे हैं। लोगों में रक्तदान के प्रति जागरूकता फैलाना हमारे संगठन का प्रमुख कार्य है। क्या नाम भैया आपका? दिनेश भैया, आपने पहले कभी रक्तदान किया है? नहीं। ये पहली बार रक्तदान किया है आपने? हमारे दर्शकों को कुछ बोलना चाहेंगे आप? हाँ, सबको रक्तदान देना चाहिए, शरीर सुरक्षित रहता है। कोई कमजोरी तो महसूस नहीं हो रही ना? नहीं नहीं। कर लो, दोनों पैर सीधे रखो। अब नहीं हो रहा बोला आपका? गायत्री, आपने पहले कभी रक्तदान किया है? नहीं। ये पहली बार रक्तदान किया है आपने? कैसा लग रहा है? अच्छा। हमारे दर्शकों को कुछ बोलना चाहेंगे आप? हाँ, और देना चाहिए। सभी को देना चाहिए। हाँ, सभी। उससे कोई प्रॉब्लम तो होती नहीं है? नहीं। आगे इसी तरह खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जल्दी ही मिलते हैं देश भर की तमाम खबरों को लेकर। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल न्यूज़ धमाल 24 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे न्यूज़ चैनल न्यूज़ धमाल 24 को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें, ताकि आपको इसी तरह देश भर की तमाम खबरों की जानकारी मिलती रहे।